सोनिका मिश्रा और स्वागत है आपका सोनिका मिश्रा वेज जंक्शन में। आज मैं आपको लेकर आ गई हूँ बहुत ही खूबसूरत जगह जिसका नाम है ब्राह्मिन्स किचन, जो कि बेंगलोर में है। और यहाँ की खासियत है कि यहाँ पे सात्विक फूड मिलता है। बहुत ही जो भी प्योर वेजिटेरियन है, ऐसा खाना बेंगलोर में ढूंढ रहे हैं, वो यहाँ पर आकर आप लोग टेस्ट कर सकते हैं। और सबसे बड़ी बात, नॉर्थ इंडियन एज इट इज़, जैसा भी नॉर्थ इंडियन टेस्ट है वो यहाँ पे मिलेगा। और ऐसी सारी जगह कौन दिखाएगा, मैं दिखाऊंगी आपको। और इसके लिए आपको करना क्या है, लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना है। तो देर किस बात की, जल्दी से कर दीजिए। और चलिए मैं ब्राह्मिन्स किचन के ओनर, जिनका नाम है मोहन शास्त्री जी। और इनसे हम जानेंगे कि ब्राह्मिन्स किचन के बिहाइंड क्या कॉन्सेप्ट है। और यहाँ पर जैसे कि गार्लिक यूज़ नहीं होता बिल्कुल भी, तो किस तरह का फूड है और क्या टेस्ट इन्होंने यहाँ पे लाना चाहा है, ये सब जानेंगे मोहन शास्त्री जी से। तो सर, बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल में। थैंक यू। और आप बताइए, ये जो ब्राह्मिन्स किचन है, इसके बिहाइंड आपका क्या विज़न है और क्या कॉन्सेप्ट है आपका? Very nice. Thank you for coming here and having us here. Thank you, sir. So we, myself and Nagesh, who are the partners for this particular organization. Okay. We have worked in IT for almost around 19 plus years or 20 plus years of experience in IT. We wanted to achieve our own organization wherein like food was the business which was focused for us. Okay. Our circle in first circle of our relatives have some of the restaurants which is pure authentic South Indian cuisines of vegetarian dishes basically. Yeah. Like So your background is more about the restaurant business. Restaurant business is also one of them and major business actually. Wow. So we thought that it was a dream for myself and Nagesh to have one of our restaurants which is good brand and giving right items which consumers should have. Okay. And hygienic without much of ingredients which are normally put in any of the other restaurants. We wanted to make it more partial sattvic and pure from whatever the items that we wanted to list down is. Yeah, so exactly. People are searching a sattvic and pure vegetarian food in Bangalore, and that is very difficult thing. So you can come here and join. I will give the address link in description also. So you can come to the its pure address is 186/2 Railway Parallel Road, 21st Main, Sahakara, Nagar, Bangalore. It's just a parallel road to the railway line which is passing through behind me here. Yes. And view is very nice. You can enjoy. You can have a look at the view, and it's one of the best views that you can have for any of the restaurants. We have ample parking space here around, and it's one of the hygienic, maintained, authentic vegetarian restaurant. So we actually have one probable chat center and Chinese and North Indian which is being prepared in one unit. We also have an authentic South Indian dishes which is being prepared in other kitchen probably. Okay. We have well trained and well experienced team from some of the cooks are from Bangalore, authentic, and they prepare the South Indian dishes. We are having North Indian team who can prepare the North and Chinese cuisines actually.
अभी आपने दही पापड़ी चाट बनते हुए देखा और अब मैं आपको इसका टेस्ट करके बताऊंगी कैसी है ये चाट। बता दूं, देखिएगा, इसमें दही है, दही पापड़ी चाट है तो दही तो होगा ही, इसमें कौन सी नई बात मैंने बोल दी। ऐसी बातें होती रहती हैं। तो इसमें बहुत सारी सेव पड़े हुए हैं और पापड़ी के साथ में दही चटनियाँ हैं। सभी का फ्लेवर कैसा आता है आपको बताती हूँ। बहुत ही ठंडा ठंडा दही है और जो स्वीटनेस है थोड़ी सी दही की बहुत अच्छी लग रही है इसमें। साथ में इनकी चटनियाँ बहुत अच्छी है, जो मीठी चटनी है उसका बहुत ही अच्छा फ्लेवर आ रहा है। मीठी चटनी मुझे बहुत पसंद आ रही है, इसमें जो है वो पता चल रही है। और ओवरऑल चाट बहुत अच्छी है। तो ये है, देखिए देखिए देखिए, ये क्या है, ये मिक्स वेज चीज़ पराठा। क्यों भैया, मिक्स वेज चीज़ पराठा, राइट? मिक्स वेज चीज़ पराठा। इसको देखने में अच्छा लग रहा है, ग्रीनिश ग्रीनिश पूरा सा। खाकर बताती हूँ कैसा है, क्योंकि वही तो मेरा काम है आपको बताना। और आपका काम क्या है, सब्सक्राइब करना। तो सब्सक्राइब कीजिए ना। ये पराठा का पिकल और साथ में रायता, रायते के साथ में पराठा। बहुत अच्छा है पराठा, बिल्कुल नॉर्थ इंडियन टेस्ट लग रहा है भाई। वेज पुलाव आपने बनते हुए देख लिया, अब इसका टेस्ट करके मैं बताती हूँ आपको कैसा है। ये रायते के साथ में वेज पुलाव देखने में तो काफ़ी टेम्पटिंग लग रहा है। देखती हूँ कैसा है। बहुत अच्छा है, इट्स रियली नाइस। जो राइस से बहुत अच्छे से फ्राइड है, पका हुआ है, बहुत अच्छा है। मसाले भी बैलेंस्ड हैं, ऐसा नहीं है कि बहुत ही ओवर मसाले हैं। बहुत अच्छा टेस्ट है। आशा है ये वीडियो आपको बहुत पसंद आई होगी, और यदि पसंद आई है तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें। फिर मिलेंगे आपसे किसी नई जगह नए जज्बात के साथ और बहुत अच्छे प्योर वेजिटेरियन खाने के साथ। तब तक के लिए खुश रहें, सुरक्षित रहें।